ਸੋ ਗਾਇਸ ਜਿਹੜੀ ਫੂਡ ਚੇਨ ਹੈ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ ਤੇ ਡਿਫਰੈਂਟ ਵੈਰਾਈਟੀਜ਼ ਹੈ। ਇਹ ਲਜ਼ੀਜ਼ ਸ਼ੌਰਮਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਕਾਫੀ ਫੇਮਸ ਹੈ, ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਹਾਂ ਸਮੋਸੇ ਖਾਣੇ ਆ, ਦੇਸੀ ਚਾਹ ਪੀਣੀ ਹੈ ਤੇ ਬਰਿਆਨੀ ਖਾਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਰਿਕਮੈਂਡ ਕਰੂੰਗਾ। ਇੱਥੇ ਬਰਿਆਨੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਤੇ ਸ਼ੌਪ 'ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਜਾ ਕੇ। ਸੋ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਬਾਏ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਵੈਸਟਵੁੱਡ ਮਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਤੇ ਗੱਡੀਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਡੀਆਂ ਦੇ ਸਟਿੱਕਰ ਸੁੱਕ ਲਵਾਉਣੇ ਆ ਉਹਦੇ ਲਈ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਸ਼ੌਪ ਹੈ। ਪੂਰਾ ਦੇਸੀ ਸਟਾਈਲ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ, ਇੰਡੀਅਨ ਸਟਾਈਲ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਹ ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਬਾਈ ਆਇਆ ਸੀ ਇੱਥੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਕੰਮ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰੀਓ ਅਤੇ ਵਧੀਆ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਕੰਮ ਅੱਗੇ ਅਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਰਹੀਓ। ਸਪਰਾਈਜ਼ ਇਹ ਹੈ ਜ਼ੂਬੀ ਕਲੈਕਸ਼ਨ, ਇੱਕ ਸ਼ੌਪ ਹੈ ਵੈਸਟਵੁੱਡ ਮਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਛੋਟੀ ਜੀ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜੋ ਇੰਡੀਅਨ ਡਰੈਸਿਸ ਆ ਖਾਸ ਕਰ ਲੇਡੀਜ਼ ਲਈ ਉਹ ਹੈਗੀਆਂ ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਵਰਾਇਟੀ ਆ। ਪੂਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਰਗੀ ਫੀਲਿੰਗ ਆਊਗੀ, ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀ ਵਧੀਆ ਚੀਜ਼ ਆ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਚਾਦਰਾਂ ਅਤੇ ਕੰਬਲ ਆ। ਜਨਰਲੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਯਾਰ ਕੰਬਲ ਕਿੱਦਾਂ ਲੈ ਕੇ ਦਈਏ, ਅਤੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਉੱਤੇ ਕੰਬਲ ਪਏ ਆ ਡਿਫਰੈਂਟ, ਅਤੇ ਉੱਥੋਂ ਇੱਕ ਬੈਗ 'ਚ ਭਰ ਕੇ ਕੰਬਲ ਲਿਆਉਣਾ ਅਰਾਊਂਡ ਤੁਸੀਂ 2,500-2,000 ਲਾਓਗੇ ਉੱਥੇ ਵੀ। ਇੱਥੇ ਵੀ ਸੇਮ ਪ੍ਰਾਈਸ 'ਤੇ ਮਿਲਦਾ ਆ, ਅਰਾਊਂਡ $30-40 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਧੀਆ ਕੰਬਲ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ, $20  'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਦਰ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ ਜੋ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਹੰਢਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਆਪਸ਼ਨ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਤੇ ਹੋਰ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਟਿਚਿੰਗ ਸਟੂਚਿੰਗ ਕਰਾਉਣੀ ਹੈ, ਕੁਝ ਆਲਟਰ ਕਰਾਉਣਾ, ਉਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਆਪਸ਼ਨਸ ਹੈਗੀਆਂ। ਗਾਇਜ਼ ਇਹ ਹੈਗੇ ਐਮ ਐਸ ਸਲੂਨ ਵਾਲੇ ਆਂਟੀ ਜੀ, ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਵਧੀਆ ਕਟਿੰਗ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਰਾਊਂਡ 20 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈਗਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੇਅਰ ਕਟਿੰਗ ਵਗੈਰਾ ਦਾ, ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਵਧੀਆ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ। ਅਤੇ ਆਈਓ, ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਹੇਅਰ ਕੱਟ ਵਗੈਰਾ ਕਰਾਉਂਦਾ, ਅਤੇ ਇਹ ਬਾਈ ਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆਇਆ ਸੀਗਾ ਇਹਨੇ ਹੇਅਰ ਕੱਟ ਕਰਾਇਆ, ਇਹਨੂੰ ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ। ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਪੁੱਛਦੇ ਇਹਨੂੰ ਕਿ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਰਿਹਾ ਇਹਦਾ। ਸੋ ਕਸਟਮਰ ਸੈਟੀਸਫੈਕਸ਼ਨ ਓਕੇ। ਸੋ ਬਾਈ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਾ ਕਟਿੰਗ ਕਰਾ ਕੇ? ਆਪਕੀ ਫਸਟ ਕਟਿੰਗ ਹੈ ਯੇ ਕੈਨੇਡਾ ਮੈਂ? ਓਕੇ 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 ਓਰ ਸ਼ੋਰ। ਔਰ ਆਪਕੋ ਇੰਡੀਆ ਕੀ ਕਟਿੰਗ ਮੈਂ ਔਰ ਜੈਸੇ ਇੰਡੀਆ ਸੇ ਹਮ ਕਰਵਾਤੇ ਹੈਂ ਔਰ ਇਧਰ ਸੇ ਮੈਂ ਕੈਸੇ ਡਿਫਰੈਂਸ ਕਿਆ ਲਗਾ? ਡਿਫਰੈਂਸ ਯੇ ਲਗਾ ਕਿ ਯਹਾਂ ਕੇ ਲੋਗ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫ੍ਰੈਂਡਲੀ ਹੈ, ਇੰਡੀਆ ਕੇ ਲੋਗ ਸੇ, ਔਰ ਕਿਤਨੀ ਦੇਰ ਸੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਮੈਂ? ਓਕੇ, ਔਰ ਕਿਆ ਕਿਆ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਹੈ ਆਪਕੇ ਪਾਸ? ਓਕੇ ਓਕੇ ਗਾਇਜ਼, ਯਹਾਂ ਪੇ ਜੋ ਰੇਜ਼ਰ ਔਰ ਜੋ ਸੀਜ਼ਰ ਹੈ ਉਸਕਾ ਇਤਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੀਨਸ ਯੂਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਤੇ, ਬੜੀ ਐਫੀਸ਼ੈਂਟਲੀ ਮਸ਼ੀਨਸ ਹੈ, ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਕਟਿੰਗ ਕਰ ਦੇਤੇ ਹੈ ਔਰ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਕਟਿੰਗ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਔਰ ਯੇ ਇਨਕੀ ਬੇਟੀ ਕਾ ਸਲੂਨ ਹੈ ਜੋ ਅਭੀ ਖੋਲਾ ਹੈ, ਤਾਇਬਾ ਹੇਅਰ ਸਲੂਨ, ਔਰ ਬੇਸਿਕਲੀ ਯੇ ਲੇਡੀਜ਼ ਕੇ ਲੀਏ ਹੈ। ਸੋ ਅਗਰ ਆਪਕੋ ਕੋਈ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਲੈਣੀ ਹੈ ਯੂ ਗਾਇਜ਼ ਕੈਨ ਕਮ। ਸੋ ਗਾਇਜ਼ ਯੇ ਆਪ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ ਯਹਾਂ ਪੇ ਇੱਕ ਸ਼ੌਪ ਹੈ ਕਿਚਨ ਮਾਰਟ ਕਰਕੇ। ਸੋ ਅਗਰ ਹਮ ਯਹਾਂ ਪੇ ਐਂਟਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਤੋ ਆਪਕੋ ਜੋ ਫਸਟ ਚੀਜ਼ ਦਿਖੇਗੀ ਦੈਟ ਵੁੱਡ ਬੀ ਐਨ ਇੰਡੀਅਨ ਬ੍ਰੈਡ ਹੌਕਿਨਸ। ਸੋ ਅਗਰ ਆਪ ਇੰਡੀਆ ਸੇ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਔਰ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਬਰਤਨ ਕਹਾਂ ਸੇ ਲੇਂਗੇ ਭਾਈ, ਕੈਨੇਡਾ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਸੋ ਯੂ ਨੀਡ ਨੋਟ ਟੂ ਵਰੀ ਅਬਾਊਟ ਇਟ। ਯਹਾਂ ਪੇ ਡਿਫਰੈਂਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕੈਟਾਗਰੀਜ਼ ਕੇ ਇੰਡੀਆ ਮੇਂ ਜੋ ਹਮ ਯੂਜ਼ ਕਰਤੇ ਹੈ ਖਾਣੇ ਬਣਾਉਣ ਕੇ ਲੀਏ, ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇ ਆਲਮੋਸਟ ਕੰਟੇਨਰ ਆਪਕੋ ਮਿਲ ਜਾਏਂਗੇ, ਯੂਟੈਂਸਿਲਸ ਮਿਲ ਜਾਏਂਗੇ। ਸੋ ਆਪ ਦੇਖ ਸਕਤੇ ਹੈ ਜੋ ਕੜਾਹੀ ਹੈ ਯਹਾਂ ਪੇ ਅਰਾਊਂਡ $20-25 ਮੈਂ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਔਰ ਜੋ ਕੁੱਕਰ ਹੈ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਅਰਾਊਂਡ $45 ਅਗਰ ਆਪ ਹੌਕਿਨਸ ਕਾ ਲੈ ਰਹੇ ਹੈਂ।
सो मोस्ट प्रॉब्ली इंडिया से भी हम उसी प्राइस पे लेके आते हैं, बट लाइक अगर आपको मीन प्रॉब्लम है कि मीन आप अपनी स्पेस बचाना चाहते हैं कि आप और स्टफ़ लाना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली ला सकते हैं अगर आप ये चीज़ वहाँ पे ड्रॉप करके यहाँ से ख़रीद लें, क्योंकि यहाँ पे भी प्राइस ऑलमोस्ट सेम ही है। सो जो चीज़ अच्छी लगी मेरी मैं ये आपको शो कर रहा हूँ। सो लाइक इनके पास चकला, बेलना और जो तवा है दैट इज़ क्वाइट चीप और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। और सेकेंडली आपको ये नहीं प्रॉब्लम होगी कि आप इधर इंडक्शन यूज़ हो रहा है, सो आपको इधर का ही मिलेगा कि मीन्स इंडक्शन में ही जो यूज़ हो सके। और आपके पास क्रोकरी में भी और काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस हैं यहाँ पे। और चम्मच $1 में जितना मर्जी लीजिए यहाँ से। सो आपके साथ मैं शेयर कर देता हूँ इनका लिंक। सो ये शॉप है गाइस, आप देख सकते हैं, आप इनको कॉल कर सकते हैं। और ये हैं उनके बेटे ऑनर के। सो देखिए यहाँ पे, और इफ़ यू फील लाइक हाँ भी आपको कुछ चाहिए रखने के लिए सामान और बर्तन वगैरह, डेफिनेटली वेस्टवुड मॉल कम एंड विजिट दिस शॉप। थैंक यू। सो गाइस चलो चलते हैं ऊपर फूड कोर्ट की तरफ और दिखाते हैं क्या क्या खाने की ऑप्शंस हैं और भी क्या ऑप्शंस हैं एक्सप्लोर करने के लिए वेस्टवुड मॉल के सेकेंड फ्लोर पे। सो गाइस जे तुम गन्ने दे जूस दे शौकीन हो तो इत्थे मिस्टर केन करके एक शॉप है वेस्टवुड मॉल दे उपर आ गए, तो इत्थे तुहानू फ्रैश जिहड़ा जूस कट के सर्व किया जाता है बिल्कुल वधिया क्वालिटी से। सो तुहानू मैं दिखाना अंदरों, इत्थे तुहानू कोकोनट मिलेगा, पाइनएप्पल मिलेगा, तो डिफरेंट टाइप ऑफ जूस आ फ्रैश कढ़िया जाता। सो गाइस बड़ी अट्रैक्टिव जी मशीन लाई हुई है इत्थे इन्होंने ओरेंज जूस दी, तो हुण ताजी तुहानू गन्ने नाल गन्ने का जूस कढ़ के दिखाएंगे। वो वड्डिया जिहियां मशीनां नहीं जिदा इंडिया हुंदियां रेड़ी ते आउंदे आ, इत्थे छोटी जी मशीन लाई हुई है कंपैक्ट जी, तो बड़ा क्लीन हाइजीनिक जिहा वे है इन्हां दा जूस कढ़न दा, कोई भूंडियां नहीं मिलनगियां तुहानू इत्थे। तो यह देखो हुण ओरेंज सटना इन्होंने, तो ओरेंज दे विचों हुण दो फाड़ियां हो जाणियां तो जूस निकल जूगा, तो बिल्कुल ताज़ा तुहाडे सामने निकलूगा। थोड़ी बहुत ही पंजाबी भी आउंदी है बंदे नूं क्योंकि कम्यूनिटी है ना जिहड़ी इत्थे, अपनी कम्यूनिटी काफ़ी है, तो तुहानू थोड़ी जी पंजाबी बोल के दिखाऊगा उस्ताद हुणे। शर्मा प्लेस जो फर्स्ट फ्लोर पे है, एक साल हो चुका है ऑलमोस्ट इनको यहाँ पे रेस्टोरेंट ओपन किया और काफी अच्छा जा रहा है। तो अगर आप शॉर्मा के शौकीन हैं और आपको अच्छा लगता है शॉर्मा तो डिफरेंट फूड ट्राई करना चाहते हैं सो आप विजिट कीजिए यहाँ पे। सो इट्स ऑन द फर्स्ट फ्लोर। सो गाइस जे तुसी साउथ इंडियन फूड के शौकीन हो खासकर डोसा वड़ा इडली सांभर इत्थे आइयो, अराउंड 10 तो उत्ते टाइप के तुहानू डोसे मिलेंगे, तो वह भी क्वालिटी जिहड़ी आ मैं कहांगा बहुत वधिया, तो बड़े वधिया फ्यूजन किया हुआ इन्होंने फूड का ना, इंजॉय करियो। सो गाइज ये है बाइट मी, ये खास कर मशहूर है पैटियां लई ते क्रीम रोल्स लई, ते जेड़े इना दे देसी फूड आ ओ इना को काफ़ी अच्छा मिलता है, ते केक जेड़े है ना मीन डिफरेंट वरायटियां दे, ते जिदा आप कस्टमाइज बनवाने होंगे आ फोटो वाला केक आ जेड़ा वो इत्थे मिल जूगा, एक सैंपल भी पिया मैं दिखाना अगे, ये देखो फोटो वाला केक आ, लाइक अपनी तुसीं फोटो बनवा सकते हो किसी नूं बर्थडे ते सरप्राइज देना, ते बड़ी वधिया ऑप्शन है। $40 च तुहानूं केक मिल जांदा इत्थे, ते पैटीज ते समोसास ते होर जेड़े चना कुलचा, मेरे हिसाब नाल कुलचा इहो जिहा नहीं है इन्हां दे, राजमा चावल वगैरह ते चाह भी मिलती है देसी टाइप, ते तुसीं फूड कोर्ट ते आके मान लो इंजॉय कर सकते हो। सो गाइस ये फर्स्ट फ्लोर पे शॉप है अफ्रीकन बाय नेचर, बहुत ही अच्छा कलेक्शन है इनके पास अफ्रीकन ड्रेसेस, इफ़ यू वांट टू वेयर इट, अगर आपको अफ्रीकन ड्रेसेस अच्छी लगती हैं या आप नॉर्मली देख सकते हो आपके बच्चों के लिए ड्रेस जो वो तो कॉमन ही है, और काफ़ी अच्छी ड्रेसेस हैं इनके पास और प्राइस भी मेरे को अच्छा लगा, इट्स नॉट दैट एक्सपेंसिव। और जो एक अच्छी अट्रैक्टिव चीज़ लगी वो मेरे को, कई बार क्या होता है कि जैसे स्टूडेंट्स
एज अ स्टूडेंट हम आते हैं तो हमें पता नहीं होता कि कोट कहाँ से मिलेंगे, क्योंकि जनरली क्या होता है एक दो कोट कभी कभी पहनना पड़ता है स्टूडेंट लाइफ में जब हमने प्रेजेंटेशन देनी है या कुछ। सो इनके पास कोट्स की कलेक्शन है, कोट्स पैंट और कंप्लीट सूट है विद टाई एंड एवरीथिंग, जो कि आपको $60 तक आपको मिल जाएगा, वो भी कंप्लीट सेट, जो मेरे को लगा के काफ़ी रीजनेबल प्राइस है। और अगर बच्चों के लिए आपको कहीं पार्टी पे जाना है, और ये देखिए आप बच्चों के लिए भी कंप्लीट सेट इनके पास हैं और काफ़ी रीजनेबल प्राइजेज में हैं, तो आपको चीज़ें ढूंढनी नहीं पड़ेंगी या देखना नहीं पड़ेगा कि इंडिया से किसी से मंगवाएं या कहीं से मंगवानी पड़ेंगी, राइट। और ये देखिए ये इनके पास कपड़े भी हैं अगर कोई आप खुद सी के कुछ बनाना चाहते हैं उसका, और काफ़ी ज़्यादा कलेक्शन है इनके पास कलरफुल सी, जो ब्राइट सी, अगर आपको ब्राइट कलर पसंद है सो आप आके देख सकते हैं। और कुछ जो हैंड बैग्स हैं जो लेडीज़ के लिए पर्टिकुलरली, ये देखिए, और बड़ी नॉमिनल सी रेंज थी, कोई इतनी ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं। सो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। सो गाइस जे तुसी ड्रेसिस देख रहे हो वैडिंग लई या पार्टीज़ लई, इतने एक स्पैसीफिकली शॉप हैगी बहुत सोहनी वेस्टवुड से बिल्कुल फर्स्ट फ्लोर से तुसी आओगे तो बड़े सोहनी डेकोरेशन की हुई है, मैं तुहानू अंदर जाके इन्हों का स्टफ दिखाना है। सो तुसी देख सकते हो इत्थे बच्चों लई जिहड़ियां छोटी छोटी फ्रॉक्स बड़िया सोहनिया, तो प्राइस बहुत ही रीजनेबल लगा मैनू, $29 $29 तो लैके अप है। सो तुसी देख सकते हो, तो जो होर भी तुहानू डेकोरेटिव आइटम कोई चाहिए है घर वास्ते वह भी इत्थे मिलूंगी। तो चलो गाइज हूँ आप चलते हैं गेड़ी रूट से, जो कि वेस्टवुड मॉल का गेड़ी रूट है, तो नाल नाल तुहानू दिखाने की इत्थे माहौल है, किदा का माहौल है, किदा की वाइब है। उस तो बाद आप चलेंगे फ्रेशको, उत्थे ग्रोसरी है जिहड़ी, उदे थोड़ी बहुत ग्रोसरी करके तो आप अज का व्लॉग वाइंड अप करांगे। सो चलो इंजॉय करते हैं, तो चैक करो किदा का माहौल है, मैं साउंड ऑन करदा। तो गाइस पहुंच गए हैं, चलो फ्रेश को, तो चलो ग्रोसरी करिए। गाइस इतने सब्जी इस तरीके ना मिलती है, गोभी जी पर पीस वेक रही है $3, ब्रोकली है, और भी जी सब्जियां प जड़े नींबू है, यह चेक करो पर्टिकुलर एक पीस .59 का, इंडिया का भी नींबू का काफ़ी दबदबा रहा है, हमें ऐसा काफ़ी महंगा होया, इतने भी जो नींबू है पर पीस के हिसाब से मिल रहा है, यानी एक नींबू 79 सेंट का। गाइस अमरूद चेक करो, बहुत निके निके जे, ये इन्ने क पेड़ के आले दुआले डिगे होंगे। तो गाइस जे इंडिया तुम घुमाने
खादे होंगे। वाटरमेलन देखो इंडिया के भाव के हिसाब ना दे। इतने एक पीस जरा $12 99 सेंट नू। ये जिहड़े आ निक्के साइज़ आ निक्का दवाना जिहड़ा हैगा वह हैगा 5.99 ऑलमोस्ट $6 ना। तो जिहड़ा वड्डा दवाना आ वह हैगा $13 नू। प्याज चेक करो, ए मेरा हाथ है तो यह देखो लाइक ए साइज का प्याज। इत लसन अदरक आलू जड़े सुगा भुजिया का ढेर लगा हुआ डिफरेंट डिफरेंट वरायटी। तो कोई भी पैकेट चक सकते हो तुम 129 च। गाइस जी सारे ना वधिया चीज़ इंडिया च मिलती गोल गप्पे इतने है जरूर, पर वो मज़ा नहीं जो रेहड़ी से खड़ के खान का है ना। इतने तुहानू इदा ही पैकड मिलणगे, तुसी जाके पानी जिहड़ा वह भी पैकड मिलेगा, तुसी आप बनाओ तो खाओ। सो जिहड़ा दुध हैगा इदा आंदा बाई ने चक्या, दिखाई बाई एक बार पैकेट सी दैट पैकेट आ जांदा 4 लीटर। इत्थे कोई दुध ही नहीं, कोई कुछ नहीं। सो गाइस ये सीगा अज दा व्लॉग। सो होप सो तुसी इंजॉय कीता होगा, तुहानू इनफॉर्मेशन मिली होगी जो काफ़ियां नू हैगी सीगी, ते जिन्हां लई नहीं सी उन्होंने जरूर इनफॉर्मेशन मिली होगी या नॉलेज मिली होगी कि इतने किदा आना किदा रहना। तो होर भी मैं ब्लॉग्स पाँदा रहूँगा। चैनल में शेयर करिए, सबसक्राइब करिए, लाइक करिए वीडियो। थैंक यू।